अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, उम्मीद है आप लोग खैर आफियत से होंगे। नाजरीन, हम आज आपको बहुत ही अफसोसनाक ख़बर से आगाह करते चलें। जैसा कि आप जानते हैं, पाकिस्तान के शहर इस्लामाबाद रावलपिंडी में बहुत ही तूफ़ानी बारिशें हो रही हैं। तूफ़ानी बारिशों में माली नुकसान के साथ साथ जानी नुकसान भी बहुत हुआ है। अल्लाह पाक हर किसी को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। सैलाबी बारिशों की वजह से रेस्क्यू के ज़रिए आदमियों को बचाया जा रहा है। रेस्क्यू दिन रात करके आदमी को पानी से बाहर निकाल रहे हैं। अल्लाह पाक उनकी लंबी उम्र अता फरमाए और अल्लाह ताला हर किसी को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। मिलते हैं छोटी सी ब्रेक बाद। थैंक फॉर वाचिंग।